अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप देख रहे हैं ऑस्ट्रेलियन ब्रीडिंग टेस्ट। आज हम बात करेंगे तोतों के सॉफ्ट फूड की तरफ। देख सकते हैं ये माशाल्लाह पाला के ये आला धनिया है, ये पाला के ये बहुत शौक से खाते हैं तोते। पहले आपको खिला के दिखाते हैं इनको। चलो पे डाल देते हैं, फिर कोई वीडियो स्टार्ट करता हूँ। देख सकते हैं व्यूअर्स, ये हमने 10 को आज स्विमिंग करवाई है। देख सकते हैं व्यूअर्स कितने शौक से खा रहे हैं। बहुत शौक से खाते हैं सॉफ्ट फूड। ये दूसरा केक है, ये बड़े ये रोग है। एक पिया दे रहा, ये भी देखने के लिए शौक से खा रहा है। देखते हैं बस कितने शौक से खा रहा है। ये धनिया खा रहा है, ये दो ग्रीन जगह ये पालक खा रहे हैं। ये देख सकते हैं केस के अंदर एक और केस के अंदर भी खा रहे हैं। आपको जूम करके दिखा देते हैं। देख सकते हैं ये जो केच के अंदर केच है इसके अंदर भी वो खा रहा है। देख सकते हैं माशाल्लाह कितने शौक से खा रहा है। देख सकते हैं आप माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल के आगे प्रेस करना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। प्लीज़ आप लोगों की बहुत सपोर्ट की जरूरत है, हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब